मान के चलिए मुझे ओलंपिक में सर गोल्ड मेडल जीतना है। कौन सा मेडल जीतना है? ओलंपिक में सर, ओलंपिक में, है ना? तो क्या मैं अलार्म लगाऊंगा? अलार्म जगाएगी मुझे? अजी अलार्म जगाएगी मेरे को? मेरे को ओलंपिक का गोल्ड मेडल चाहिए, अलार्म जगाएगी मेरे को? अलार्म से जगूंगा मैं कि अलार्म बजेगा तब जगूंगा मैं, तब मेरी नींद टूटेगी और तब जाऊंगा दौड़ने के लिए? अगर मेरे को सच में ओलंपिक का मेडल चाहिए और गोल्ड मेडल चाहिए तो साला दुनिया बाद में जगेगी, मैं पहले जगूंगा, दुनिया को मैं जगाऊंगा। आराम से थोड़ी जगूंगा साहब। 3 बजे मेरी नींद टूट जाएगी, 3 बजे 3:30 बजे मैं फील्ड में मिलूंगा तुम्हें, क्योंकि मेरे को मेडल चाहिए, मेरे को गोल्ड मेडल। अलार्म थोड़ी जगाएगा मेरे को।